धमाका लेके आ गया वॉशिंग मशीन के अंदर। 10 किलो की मशीन है, 10.5 किलो की, 7 किलो का ड्रायर है। कपड़े धो और सुखाओ, रस्सी पे डालने की जरूरत नहीं है भैया, रस्सी पे अच्छा, सीधा अलमारी में रखो। जीरो ड्रायर है, जीरो ड्रायर। जीरो ड्रायर के साथ, मतलब सुखाने की धूप में हाँ डालने जी की भैया, जरूरत नहीं और है। ये दूसरी मशीन कोई लेता है तो जीरो ड्रायर ये मिल जाएगा 10-500 रुपए का। आइए 10,500 के अंदर 10,500 में मिल जाएगा। आइए IFB जैसे ब्रांड, ये देखो सब कुछ ब्रांड वारंटी के साथ आपको मिल जाएगा। कहाँ पे आना भैया? ये भैया आना मोती नगर, रमेश नगर मेट्रो स्टेशन के बिल्कुल सेंटर है, पिल्लर नंबर 336, नियर बाई ICICI बैंक। और आते ही वॉशिंग मशीन दूंगा 3,000 रुपए में, सिर्फ 3,000 रुपए वॉशिंग मशीन। क्या बात है।